बैठ जाऊँ मैं। क्लीन करने से हो जाता है सही? कैसे पता चलता है घिसा हुआ है, चेंज करना है ना सर? ये जो इसका हुआ है ना, ये थिकनेस कम हाँ ये थिकनेस है, अगर ये कम हो जाएगी ना तो ये लोहा आएगा। अच्छा लेकिन जैसे ही और थोड़ी थिकनेस कम हो जाएगी ना, अभी आधे हैं, अच्छा। इससे और कम हो जाएगी तो फिर दिक्कत है। अभी याद है? अभी आधे, अभी और चलेगा ना? अभी और चलेगा।